दोस्तों, जब आप अपना नया फ़ोन लेकर आते हो तो उस फ़ोन का साउंड क्वालिटी इतना कमाल का, इतना मस्त होता है कि आप अपने दोस्तों को, अपने फैमिली को दिखाते हो कि देखो इस फ़ोन का साउंड क्वालिटी कितना बेस्ट है। लेकिन जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे आप देखते हो कि आपके फ़ोन का जो साउंड है वो धीमा हो गया है, मतलब कि कम हो गया है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद आपके फोन का जो साउंड है वो बिल्कुल नए के जैसा हो जाएगा, जैसे कि लगेगा कि आप अभी अभी नया फोन लेकर आए हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो बिना स्किप किए हुए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में नाइस ट्रिक या फिर ऑसम या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि क्या करना है। सबसे पहले आपको अपने फोन में किसी भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है, ठीक है। यहां पर ब्राउजर को ओपन कर लेने के बाद यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर सर्च करना है स्पीकर क्लीनर, ठीक है। और आपको यहां पर इसे सर्च कर लेना है। सर्च कर लेने के बाद यहां पर सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा आपको, फिक्स माई स्पीकर्स, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा। यहां पर आप जो देख रहे हो ये बटन, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद कम से कम आपको 2 मिनट तक फुल साउंड कर इस तरीके से फुल साउंड कर देना है, ठीक है। फुल साउंड कर और आपको जो है वो अपने फोन को छोड़ देना है। ऐसे में क्या होगा कि आपके फोन के स्पीकर में अगर पसीना चला गया होगा, डस्ट जम गया होगा, तो वो सब कुछ इस फ्रीक्वेंसी से, ये जो फ्रीक्वेंसी निकल रहा था मैं आपको सुना देता हूं फिर से, ये जो फ्रीक्वेंसी निकल रहा है इससे आपका पूरा स्पीकर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इससे आपका कुछ हद तक साउंड जो वो क्लियर आने लगेगा। लेकिन अब यहां पर अगला आपको ट्रिक लगाना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल करना है दोस्तों, ठीक है, जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आसानी से अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। यहां पर मैं इसे इंस्टॉल कर लिया हूं। अब यहां पर इसे ओपन कर लेंगे। इसे ओपन करने के बाद यहां पर आपको एक सेटिंग का आइकन दिखेगा। बस आपको क्या करना है, इस सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यह पहले से होगा 60% पर, लेकिन आपको 60% नहीं करना है, यहां पर क्या करना है 80% कर देना है। 80% जैसी करोगे सिंपल बैक कर देंगे इसे, ठीक है। बैक करने के बाद ये तो ऊपर वाला वॉल्यूम हो गया, ये ऊपर वाला वॉल्यूम हो गया। इसे आप जितना भी रखना चाहो, अगर इतना रखना चाहो तो इतना भी रख सकते हो, इतना रखना चाहो तो इतना रख सकते हो, अगर फुल कर रखना चाहो तो फुल भी रख सकते हो। लेकिन ये बूस्ट जो है दोस्तों बहुत ही खतरनाक है। अगर आप इसे ज्यादा कर दोगे तो आपका स्पीकर फटकर बाहर आ जाएगा, समझ रहे हो, फट जाएगा मतलब। तो आपको क्या करना है, आपको इसे 20% रखना है, ठीक है। यहां पर 20% कर देना है। जैसे कि यहां पर आप लोग देख रहे हो 20% मैंने किया है, तो 20% कर और आपको अब अपने फोन में 3-4 गाना बजा कर देखने हैं, ठीक है। आपको गाना बजा कर और आपको क्या करना है, इसे हल्का हल्का बढ़ा कर देखना है और देखना है कि मतलब कि कहां से आपका जो बूस्ट अच्छी तरह से काम कर रहा है। अगर मान लीजिए कि 50% अगर हो जा रहा है, 50% पर अच्छा साउंड आ रहा है तो 50% करना है। 60% पर अगर अच्छा साउंड आ रहा है तो 60% करना है। अगर मान लीजिए कि 10% पे ही आपका अच्छा साउंड आ रहा है तो 10 ही % रखना है। ऐसा नहीं कि 10% पे ज्यादा आ रहा है तो हम 50% कर देंगे, तो ऐसे में स्पीकर फट जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो आपको क्या करना, इस तरीके से आपको चेक करना है। गाना पहले बजा लेना है, अपने फोन में गाना कोई भी सॉन्ग को प्ले कर लेना है, उसके बाद इसे बढ़ा कर देखना है। और जहां से आपको लग रहा है कि हाँ यहां से साउंड क्वालिटी बेस्ट हो गया है तो वहां तक आपको छोड़कर और सिंपल इसे कट कर देना है। तो इसे दोनों सेटिंग को कर लेने के बाद आपका जो साउंड क्वालिटी है बिल्कुल नए फोन के जैसा हो जाएगा। और फिर से अपने दोस्तों को दिखाओ, अपने फैमिली को दिखाओ। उम्मीद करता हूं वीडियो काफी अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ।